جاوید صاحب بہت بہت شکریہ بلانے کا اور ساری پاکستان ورکرز یونین کا بلانے کا فیمیل پوئٹس جتنی آئی ہوئی ہیں بہت خوشی ہوئی دیکھ کے اسٹوڈنٹس کو دیکھ کے بہت خوشی ہوئی بچیوں کو جو پڑھ رہی ہیں اور ایسے مضامین وہ سارے وہ پڑھ رہی ہیں جو بچپن سے میں ہیٹ کرتا ہوں ایک کیمسٹری مجھے کبھی پھر میڈیسن میں پہنچے تو بایو کیمسٹری آ گئی وہ بھی جی پتہ نہیں آپ کے ایسس میں پڑھ لیتی ہے بہت سے لوگ مطلب کرتے ہیں میتھمیٹکس ہے وہ کہتے ہیں بڑا انٹرسٹنگ سبجیکٹ ہے لیکن میرا جی آر اے میں میرا پرفیکٹ اسکور تھا وربل میں اور میتھس میں بیئرلی پاس ہوا تو شکر ہے تھینک گاڈ فار انگلش دیٹ ٹائم اور اٹس گریٹ ٹو ہیو گروپ فرام افغانستان ڈاکٹر صاحب بات کی جاتی ہیں آپ کا انڈیا کا آپ کے آنے کا بہت شکریہ آپ سے ملا یہ کہ آپ نے آخری چھ اوروں میں کوئی خاص محنت دی اور آپ کو مجھے نہیں پتا تھا آپ 27 لوگوں کی آرگنائزیشن کو کنٹرول کرتی ہے وہ مجھ سے 15 نہیں کنٹرول ہوتا ہے نہیں آپ سے 27 کیسے اس شہر میں یہ اس قسم کی محفل کا انعقاد ہونا یا ہونا جس میں فیمیل پوئٹس ہوں فیملیز آئی ہوں خاصا مشکل کام ہے اور جو جو آج ہمارے پریس کے آئی ریلی ویلیو دیم نام میں لوں گا کسی کا نام رہ گیا تو پھر مصیبت پڑ جائے گی ویسے نہیں آیا رضوان کرن شاید شاید بیٹھے ہوئے ہیں پتہ نہیں آج نہ شاید کوئی تصویریں بنا رہے ہیں نہ آپ کوئی تصویریں بنا رہی ہیں آپ کو یہ ایونٹ ٹو دا ایکسکلوژن آف آل ایونٹس کور کرنا چاہیے سب لیٹ کیا ہوا کام سبترا صاحب ہیں بھابھی بیٹھی ہوئی ہیں یہ جو پاکستان کا بیانیہ پاکستان کا جو نیریٹو ہے کہ پاکستان مونولوگ پہ بیسڈ ایک سوسائٹی ہے پاکستان جو ہے اٹ ہیز گاٹ ون نیریٹو آف اٹس اوریجن اور ایک ہی قسم کی اس میں کلر ہے یا کلر بھی اسٹیٹ کا کلر ہے یہ اتنی غلط چیز ہے کہ میں اس کو جتنا ڈینائی کروں وہ کم ہے یہ 80s کے بعد کہ پاکستان جو ہے یہ اس میں یہ غلط ٹریڈیشن پڑی ہے ادروائز پاکستان ملٹیپل کلرز کی ایک سرزمین ہے اور پاکستان ایک فیڈریشن ہے فیڈریشن جو ہوتی ہے وہ ایک ایسے دریا کی طرح ہوتی ہے جس میں چھوٹی چھوٹی ٹریبیوٹریز آ کے گرتی ہیں تو پاکستان کا جو کلر ہے وہ اس کے ملٹی ایتھنک ملٹی کلچرل اور ان سب نیشنلزمس کو شامل کر کے پاکستان بنتا ہے کسی کو ایکسکلوڈ کر کے پاکستان نہیں بنتا نہ ہی کسی ریلیجن کو ایکسکلوڈ کر کے پاکستان بنتا پاکستان از انکلوسیو اینڈ دوز جنہوں نے یہ جھوٹ بولا ہے یا یہ جھوٹ بچوں کو پڑھایا ہے وہ پاکستان کے سب سے بڑے مجرم ہیں کہ پاکستان ایک مونولیتھک سوسائٹی ہے پاکستان ایک مونولیتھک سوسائٹی نہیں ہے پاکستان ایک پولیمر ہے آف ویریس نیشنلٹیز انفارچونیٹلی اس شہر میں بھی پاکستانیت کے ساتھ یہ ایک مونولیتھک قسم کا نیریٹو ایسوسیٹ ہو گیا اس وقت ابھی رضوان بتا رہے تھے باقی بھی سب کو پتہ ہے پچھلے 2-3 دن سے بڑی محافل ہو رہی ہیں میں بھی سائملٹینیسلی آج 2 اور میں انوائٹیڈ ہوں آئی چوز دس ون بیکاز پاکستانی لیڈیز اینڈ پاکستانی فیملیز آر ہیئر ان آل ادر ونس جو بھی یہاں ایونٹ ہوگا یا ہوتا ہے باہر
कम से कम कॉन्सुलेट से बाहर होता है बहुत हैरानी होती है मुझे देख के कि इट इज़ एक्सक्लूडेड फॉर लेडीज एंड फैमिलीज या इट इज़ एक्सक्लूडेड या लेडीज एंड फैमिलीज एक्सक्लूड देमसेल्फ फ्रॉम दैट इवेंट बिकॉज ऑफ सर्टेन फैक्टर्स। इसका नतीजा ये है कि आप पाकिस्तान की खिदमत नहीं कर रहे बल्कि आप पाकिस्तान की दुश्मनी कर रहे हैं। यू आर क्रिएटिंग अ नैरेटिव दैट हैज बीन गिवन टू द वर्ल्ड व्हिच इज गिवन बाय द एनिमीज ऑफ पाकिस्तान। इफ यू डोंट हैव योर फैमिलीज इन अ फंक्शन दैट मींस यू आर बीइंग डिसलॉयल टू पाकिस्तान। तो किसी को इसके बारे में डाउट नहीं होना चाहिए। प्लस ये कि पाकिस्तान किसी एक रिलीजन की या किसी रिलीजन के किसी सेक्ट की या किसी एक बयानिया की जिस तरह कहते हैं मीरास नहीं है और पाकिस्तान की पैट्रियटिज्म का ठेका किसी एक आधे शख्स के पास नहीं है और ना ही पाकिस्तान दिस इज़ फॉर ऑल लिसन ना ही पाकिस्तान इतना कमज़ोर है कि अगर पाकिस्तान के ऊपर क्रिटिसिज्म होगी तो पाकिस्तान कमज़ोर पड़ जाएगा। इसलिए पाकिस्तान की पैट्रियटिज्म का ठेका मत उठाएं, अपने अपने हिस्से का कंट्रीब्यूट करें और इस सोसाइटी को बार्सिलोना में पाकिस्तानी सोसाइटी को जो उसकी ट्रू मॉडर्निटी इंक्लूसिवनेस और उसका एक मॉडरेट होना है उसको सामने लेके आए। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तमाम कम्युनिटी के लीडर्स की है। मेरी तरफ से मेरी भी एफर्ट ये होगी कि मैं ये तो नहीं कह सकता कि मैं किसी उस फंक्शन में नहीं जाऊंगा जहां लेडीज एक्सक्लूड की जाएंगी, लेकिन मेरी परफॉर्मेंस मेरी प्रेफरेंस हमेशा उस फंक्शन की होगी जहां फैमिलीज और पाकिस्तान की लेडीज रिप्रेजेंटेड होंगी इन सब्सटेंशियल नंबर्स in a function, I will always prefer that function to a male-dominated function. जो सर कहते हैं क्लासेस का और जो पाकिस्तान वर्कर्स यूनियन का जब भी इनकार होता है किसी चीज़ का और उस पर कौंसलेट पहले आता था, कौंसलेट की प्रेजेंटेशन होती थी, कौंसल जनरल आते थे और फिर आपने फरमाया ख़त्म हो गया, सो दैट इरा इज़ ओवर। The consulate and the consul general will support you in all ways possible. इसके अलावा बातें बहुत लंबी हो जाएंगी, लेकिन मेरा सबसे ये सब लोगों से ये इल्तिमास है कि पाकिस्तान की क्रिएशन और डायरेक्शन के बारे में पढ़ें, पाकिस्तान को समझने की कोशिश और ये फ्लो के साथ जाके जिस तरफ डोमिनेंट नैरेटिव हो या जिस तरफ ज़्यादा लोग हों उनके साथ मिल जाना गुनाह में शरीक होने के बराबर है। इट्स अ क्राइम इफ यू थिंक समथिंग रॉन्ग इज़ डन एंड समथिंग रॉन्ग इज़ बीइंग डन बाय द मेजॉरिटी ऑफ द पीपल एंड यू जॉइन द क्राउड इट मीन्स यू आर नॉट अ मैन। एक्चुअली मैन एंड दैट इज नॉट अ जेंडर टर्म, इट मीन्स ब्रेव पीपल हू स्टैंड अप and include both men and women. They stand up against the tide. और tide होती है उसके against खड़े होना पड़ता है। अगर आप tide के against नहीं खड़े होंगे तो ये जो आप तब्दीली और all these things this will never take place. And if you don't change this image of the Pakistani society, let me tell you straight away today, you are going to suffer. Pakistanis, the 70,000 Pakistanis in Barcelona are going to suffer if you continue with this monolithic, male-dominated, particular narrative. और फिर वो suffering सब घरों में जाएगी. And those of you who can think about things, वो पिछले 4-5 महीने में होने वाले वाकयात पे जरा नजर दौड़ाएं, गहरी नजर रखें. तो आपको पता चल जाएगा कि ट्रेंड किस तरफ जा रहा है। तो प्लीज़ इसको रिवर्स करना पड़ेगा। मैं अपनी शख्सियत के तौर पे जो मैं हूँ और बिल्कुल सही कहते हैं हाफिज़ अहमद के मुझे इस चौधरी के जो मेरे नाम के साथ अटैच्ड है, आई सिंपली अ बोर इट
बल्कि मुर्तजा साहब अब नादरा में नेम मॉडिफिकेशन करवाएंगे। ठीक है सर। So the consulate, I as a person, the consul general, and I as a person, Imran, and the consulate will promote a multicultural, female inclusive, family inclusive Pakistani community in Barcelona. And I'm ready to suffer whatever suffering they may have. Thank you very much. Aapka bahut bahut shukriya. Aur agar main kisi ko miss kar gaya, there are so many eminent people here. I'm very sorry. और अंग्रेजी बोलने पे भी सॉरी, लेकिन मसला मेरा ये है कि मेरी तारीफ इस जबान में हुई है, मुझे जबान पे भी उतना ही फख्र है जितना उर्दू पे है। पंजाबी भी मुझे बोलनी आती है, बट somehow I'm more comfortable in this language. उसकी माफ़ी। थैंक यू वेरी मच किरण, थैंक यू फॉर कमिंग। अभी सिर्फ बताऊँ एक बात, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट के लिए पैगाम, और इस पर भी कल की खबरें छोड़ दें, सबका कलाम तो है ही अच्छा। जो पाकिस्तानी प्रेस है यहाँ, आई एम वेरी सरप्राइज, व्हाट इज स्टॉपिंग यू फ्रॉम स्टेपिंग इनटू स्पेनिश इंस्टीट्यूशंस? व्हाई आर यू नॉट क्रिएटिंग या अ ब्रिज बिटवीन कैटलोनिया एंड पाकिस्तान, स्पेन एंड पाकिस्तान? द फोर टीयर्स जो चार, सॉरी उर्दू में बात करें, चार टीयर्स हैं स्पेनिश फेडरेशन के, जनता में तो उसके बाद सूबाई हुकूमत, फिर फेडरल गवर्नमेंट एंड द रीजन्स इन बिटवीन। आप लोग जो यहाँ इतने सालों से हैं, आपको एज यू आप रिप्रेजेंट करते हैं 70,000 एटलीस्ट पाकिस्तानियों को अराउंड द सिटी ऑफ बार्सिलोना। आपको अपनी पावर का पता है? अब आपकी अपनी ख्वाहिश ये है कि आप छलांग मार के उन चार टीयर्स स्पेन की जो फेडरेशन के, आप उनका हिस्सा नहीं बनते। अगर आप उसका हिस्सा बनेंगे तो पाकिस्तानी कम्युनिटी को फायदा होगा। अगर आप साथ देंगे एक मॉडरेट पाकिस्तानी कम्युनिटी का, मल्टीकल्चरल फीमेल इंक्लूसिव पाकिस्तानी कम्युनिटी का, तो तब पाकिस्तानी कम्युनिटी आगे जाएगी। हर मतलब है इंसान की, मेरी भी फ्रंट पेज पे 7 तस्वीरें आपने लगाई हुई होती हैं, और मत लगाएं। उसकी जगह प्रमोट करें पाकिस्तान की फैमिलीज के कल्चर की। लोग ये समझने लग गए हैं इस शहर के लोग कि आप ऑल नाइट स्टोर्स में होते हैं या रमला पे वो लेके छावड़ी बैठे हुए होते हैं, उनको इन चेहरों का पता ही नहीं जो आज यहाँ है। द मैथ्स, द फिजिक्स, द केमिस्ट्री, द इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी, तो आपने बताया किसी को नहीं कभी। नुकसान उठाएंगे अगले सालों में, नुकसान उठाएंगे। प्लीज बदल लें, अब अभी वक्त है। मैंने जिक्र इसलिए किया कि इन्होंने ट्रेवर्स किए हैं स्पेनिश और कैथलिक इंस्टीट्यूशंस, ट्रेवर्स किए, इतने ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स हैं यहाँ, इतने सेंटर्स हैं जो पाकिस्तानियों की मदद करते हैं। हर गली में एक सेंटर है जो पाकिस्तानियों की मदद के लिए तैयार है। आपने पाकिस्तानी कम्युनिटी को बताया कभी नहीं? वो ढूंढते फिरते हैं पाकिस्तानी, हमारे पास नहीं आते। मैं उनको बताता फिरता हूँ, आप क्यों नहीं बताते? दिस इज नॉट द सेंटर ऑफ यूरोप, देन दिस इज नॉट द यूरोपियन यूनियन। आप जस्टिस नहीं कर रहे इसके, मेरी बातों को गलत ना लें, मर्जी आपकी, आप जो चाहें लिखें, लेकिन प्लीज मैं पिंडी का रहता हूँ, पिंडी की सियासत भी आना करें। लीव पिंडी, लीव इस्लामाबाद, दैट इज योर लॉयल्टी, दैट इज नॉट द कलेक्टिव लॉयल्टी ऑफ द पाकिस्तानी कम्युनिटी ऑफ बार्सिलोना। पाकिस्तानी कम्युनिटी ऑफ बार्सिलोना ने अपने बच्चे बच्चियों को स्पेनिश सिखानी है, उनको कैटलान सिखानी है, उनको इंटीग्रेट करना है, उनको यहाँ की चीजों का भी हिस्सा बनाना है, तब आप कामयाब होंगे, वरना आप कामयाब नहीं होंगे।
sorry if I sometimes get emotional about these things. That's what I how I am. Sir, वो जो नाम चौधरी आप हटा रहे हैं, ये सारा उसी का कमाल है. मेरे हटाने से क्या हो जाएगा? नहीं सर, आप जिस चौधरी नाम को हटाना चाह रहे हैं ना, ये उस नाम का कमाल है जो यहाँ पे फंसा हुआ था जैसे. हाँ, लेकिन आपको एक सिर्फ एक आखिरी बात, आप लोगों का भी थोड़ा सा कसूर है. जब आपने देखा कि वहाँ उन महाफिल में कंफर्ट लेवल कम है, तो आप सब ने शान कर दिया, हमने जाने ही छोड़ दिया. हमारे स्टूडेंट्स इतने इतनों का पता चला, वो कहते हैं जी हम किसी मेन स्ट्रीम की सियासी किसी फंक्शन में नहीं जाते. अगर आप नहीं जाएंगे, आई एम सॉरी, देन आप भी कसूरवार हैं. अगर आप लीडरशिप नहीं लेंगे तो फिर तो जो हो रहा है वही होता है. तो आप लोग भी थोड़ा सा अपनी रेजिलियंस दिखाएं, इसके अंदर जाएं, टेक ओवर. थैंक यू वेरी मच.